वेलकम टू गाइस माय न्यू ब्लॉग। तो आपका स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। तो आज का हमारा 22वां दिन है और 22 के दिन के जो चूजे हैं आप देख ही सकते हैं। देखिए किस प्रकार जो है ये दाना खा रहे हैं। और ये देखिए तो हमारी इधर हवा ज़्यादा चल रही है, इसलिए ये जो है हमारा पर्दा जो है उड़ चुका, इसलिए ये जो है चूजे डरे हुए हैं और एक साथ ये जो है गुच्छा बना लिए हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।